तो वेलकम फ्रेंड्स, आप लोगों का स्वागत है अपने चैनल टेक्निकल सपोर्ट में। तो आज हम लोग बताएंगे और देने वाले हैं जो कॉमेडी साउंड इफेक्ट होता है उसका जिप फाइल आप लोगों को देने वाले हैं, जिसमें बहुत सारा कॉमेडी साउंड इफेक्ट है। तो आप लोग उसे डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो में पासपोर्ट लगा हुआ है जिप फाइल में, तो उसको पासपोर्ट आपको वीडियो में कहीं पर भी मिल जाएगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन कौन सा वो फाइल है अपने पास में, कॉमेडी साउंड इफेक्ट है। तो यहाँ पर ये देखिए। Oh no! Oh no! तो इतना ही अपने लोगों के पास साउंड इफेक्ट है, तो आप लोग उसे डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं अपने वीडियो में। बिल्कुल कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो लाइक ज़रूर कीजिए। पासवर्ड वीडियो में कहीं पर ही मिल जाएगा आप लोग।